हेलो एवरीवन, वेलकम टू कार डेंटर ब्रदर्स। और आज की वीडियो में हमारे पास है कार का डोर पैनल, जो कि पहले ही 2 बार रिपेयर हो चुका है, जिसकी प्रॉपर बिना डेंटिंग किए ही पेंट के ऊपर ही बॉडी फिलिंग करके फिर से पेंट कर दिया है, जो कि वीडियो में देख रहे हैं। ये एक प्रॉपर गलत प्रोसेस है। कृपया आप इन चीज़ों को देखकर अपनी कार का सही प्रोसेस से काम करवाएं, ताकि उसकी लाइफ और ज़्यादा अच्छी हो सके। ऐसी टिप्स वाली नॉलेज के लिए आप हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आपका कोई सवाल है तो वो भी आप हमसे कमेंट में पूछ सकते हैं। थैंक यू।